देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक जेसीबी खड़ी हुई है। और देखो बच्चों, ये जेसीबी इस मिट्टी के ढेर से ट्रैक्टर की ट्रॉलियों में मिट्टी लोड कर रही है। जो कि देखो बच्चों, यहाँ पर ये मिट्टी देखो इतनी आधी लोड कर दी है और आधी ट्रॉली लोड और करेगी। यहाँ से मिट्टी को उठा उठा के इन ट्रैक्टरों में लोड कर रही है। और बच्चों, ये ट्रैक्टर कहाँ पर जा रहे हैं? चलो बच्चों, इन ट्रैक्टर को देखते हैं। देखो बच्चों, इसके आगे एक ट्रैक्टर यहाँ पर खड़ा हुआ है, जो कि जेसीबी ने इस ट्रैक्टर की ट्रॉली में मिट्टी को लोड कर दिया है अच्छे से। और ये ट्रैक्टर को मिट्टी को लेकर जा रहा है। चलो बच्चों, देखते हैं मिट्टी कहाँ पर जा रही है, ये ट्रैक्टर कहाँ पर लेके जा रहे हैं। चलो बच्चों, चलते हैं आगे को। चलो चलो। और बच्चों देखो, एक ट्रैक्टर ये रहा, जो कि इसमें भी मिट्टी लोड है। और देखो, जेसीबी ने इसमें भी पूरी मिट्टी भर दी है अच्छे से। और बच्चों, इसके आगे एक और ट्रैक्टर है, जो कि यहाँ पर है। और देखो बच्चों, इसमें भी पूरी की पूरी मिट्टी लोड है। और देखो, ये ट्रैक्टर महिंद्रा है, जो कि ये भी मिट्टी लेकर जा रहा है। चलो बच्चों, देखते हैं ये ट्रैक्टर कहाँ पर जा रहे हैं। पर बच्चों, ये ट्रैक्टर तो यहीं पे रुका पड़ा है। और बच्चों, इसके पीछे सारे ट्रैक्टर रुके पड़े हैं। ये ट्रैक्टर आगे क्यों नहीं बढ़ रहे? चलो बच्चों, देखते हैं। अरे इधर क्या? देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली पलटी हुई है। और जेसीबी ने उसमें मिट्टी भरी थी, वो भी सारी की सारी नीचे गिर गई है। ये कैसे हुआ? चलो बच्चों, देखते हैं। और बच्चों, अरे यहाँ पर तो देखो, एक ट्रैक्टर भी पलटा हुआ है। लगता है ये ट्रैक्टर कैसे पलट गया? चलो बच्चों, देखते हैं। पहले इसको खड़ा कर दें सीधा। चलो चलो। अरे तुम खड़ा हो जाओ। ओहो, देखो बच्चों, ये ट्रैक्टर का तो पहिया टूट गया है एक, और यहाँ पर पलट गया। इस वजह से ये ट्रैक्टर यहाँ पर पलट गया था और इसकी सारी मिट्टी यहाँ पर बिखर गई। चलो बच्चों, इस पहिए को जल्दी से ठीक करेंगे, ट्रैक्टर में लगाएंगे अच्छे से, और इस ट्रैक्टर को यहाँ से भेजेंगे। जो कि पीछे के ट्रैक्टर हैं, उनको भी आगे जाना होगा। चलो बच्चों, पहले इसको साइड करते हैं। चलो तुम यहाँ साइड खड़े हो जाओ, और इसके पहिए को यहाँ पर कर देते हैं। जो कि इसका पहिया सारा टूट गया, इस ट्रैक्टर का तो नुकसान भी हो गया। और बच्चों, यहाँ पर मिट्टी भी बिखर गई। चलो बच्चों, पहले इस लॉरी को भी आगे करते हैं। चलो चलो, तुम भी आगे हो जाओ जल्दी से। देखो बच्चों, ये भी हमने आगे कर दी, और ये सारे ट्रैक्टर खड़े हुए हैं यहाँ पर, और इनको रास्ता भी मिल गया। चलो बच्चों, पहले इस ट्रैक्टर को यहाँ से भेज देते हैं। चलो ट्रैक्टर, तुम अपनी मिट्टी को लेके यहाँ से चले जाओ। जाओ जाओ, बहुत अच्छे। देखो बच्चों, यहाँ से एक ट्रैक्टर भेज दिया। और बच्चों, एक ट्रैक्टर ये रहा, जो बच्चों, ये भी मिट्टी लेके यहाँ से जाएगा। चलो ट्रैक्टर, तुम भी अपने ट्रैक्टर की मिट्टी को लेके यहाँ से चले जाओ, तुमको भी रास्ता खुल गया है। जाओ जाओ, जाओ जाओ, बहुत अच्छे। देखो बच्चों, एक और ट्रैक्टर भेज दिया। और बच्चों, यहाँ पर एक ट्रैक्टर, जो कि ये खड़ा हुआ है। चलो बच्चों, इसको भी यहाँ से भेजेंगे। जो कि इसमें भी मिट्टी लोड है जेसीबी की मदद से। जेसीबी ने अच्छे से मिट्टी लोड कर दी है। चलो बच्चों, इस ट्रैक्टर को भी यहाँ से भेज दीजिए। चलो चलो ट्रैक्टर, तुम भी यहाँ से जाओ, बहुत अच्छे। देखो बच्चों, एक और ट्रैक्टर चला गया। और बच्चों, यहाँ पर एक महिंद्रा ट्रैक्टर खड़ा हुआ है, जो कि इसमें जेसीबी मिट्टी लोड कर रही है अभी। और चलो बच्चों, जेसीबी से हम इसमें मिट्टी लोड कर देते हैं अच्छे से, और इस ट्रैक्टर को भी यहाँ से भेज देंगे। चलो जेसीबी, जल्दी जल्दी इसमें मिट्टी को लोड करो अच्छे से, बहुत अच्छे। वाह, देखो बच्चों, ये तो अच्छे से मिट्टी लोड कर रही है। और देखो, जेसीबी ने सारी मिट्टी को अच्छे से लोड कर दिया है ट्रॉली में, जो कि यहाँ पर ट्रॉली भर भी गई है। चलो बच्चों, थोड़ा सा मिट्टी और लेंगे अच्छे से, और जेसीबी से मिट्टी को इसमें पलट देंगे। जेसीबी, चलो इसमें मिट्टी को अच्छे से लोड कर दो। वाह, बहुत अच्छे। देखो बच्चों, जेसीबी ने अच्छे से ट्रॉली में मिट्टी लोड कर दी है, और इस ट्रैक्टर को भी यहाँ से भेज देंगे। जो कि ट्रैक्टर, तुम भी यहाँ से चले जाओ। जाओ जाओ, बहुत अच्छे। देखो बच्चों, एक और ट्रैक्टर यहाँ से चला गया। और जेसीबी, अभी ट्रैक्टर और भी आएंगे। जो कि ट्रैक्टर आएंगे, और तुम उनमें मिट्टी को लोड कर देना अच्छे से। चलो बच्चों, ट्रैक्टर आएंगे और यहाँ से इस मिट्टी के ढेर से मिट्टी ले जाएंगे। जब तक के लिए बच्चों, हम चलते हैं। बाय बाय बच्चों, मिलते हैं अगली वीडियो में।